Hello guys, how are you? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਮਾਈ YouTube ਚੈਨਲ ਅਰਸ਼ 0550। ਖੇਤ ਵਾਹੁਣ ਲੱਗੇ ਆ, ਦੂਜੇ ਧਾਨਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ। ਇੱਧਰ ਕੱਲ ਚੈਨੀ ਵੱਢ ਹੋਈ ਸੀ, ਇੱਧਰ ਅੱਧਾ ਇੱਕ ਬਾਤਾ। ਇੱਧਰ ਟਰੈਕਟਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਆ। ਖੇਤ ਵਾਹੁਣ ਲੱਗੇ ਆ, ਮਿਸਟਰ ਨੰਦੂ ਸਭ ਕੇ ਬੰਧੂ।
feel the silence and relax. So cloudy and rainy day. ये तो जमा भी नहीं है। जमा था चल भी निकला तो फिर सब चल पड़ा नहीं चल पड़ा। हाँ सब आ जाओगे सब जम गया ऐसी ही टपरी है इतनी। अपना गरीब आदमी का इसको जोतते गया था ना गंगा मुंगा देख रहा है कैसे जोत रहा। तो कुदार में मार खा गया नहीं गंदा तो साला और तगड़ा हो जाता। इधर पानी लगा हुआ अगले चक्कर इसमें क्या करना जैसे ये गन्ना कट जाएगा सारा खर्चा इस पर चल का एरो मारेंगे एरो मार के दम से टेलर मार देंगे एक बोरी इनकी डाल के नीचे जो कानूनी तौर पर कानून सिखाता है उसका दिखाओ। ਝੋਨੇ ਲੱਗਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਸ਼ੁਰੂ।